बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्तों अहबाब खैर वाफियत से होंगे। रियाद हुसैन बात कर रहा हूँ बिस्मिल्लाह गोट फार्म डेरा गादी खां से। दोस्तों आज की जो वीडियो है ना, इसमें बकरियां मैं दिखा रहा हूँ 40 और एक बकरा फ्री होगा जो इनका ब्रीडर है। वो ब्रीडर भी मैं आपको दिखाता हूँ, सामने शायद नज़र आ रहा होगा, वो खा रहा है, यानी कि ये चारा खा रहा है। लेकिन मेरे दोस्त ये बकरियां सारी की सारी प्रेग्नेंट हैं और इनकी जो उम्र एज है वो है, इनकी उम्र 4 दांत भी है और 6 दांत भी है, यानी पहला और दूसरा सुआ है। सब बकरियों का पहला सुआ और दूसरा सुआ। बकरियां सारी बड़ी हैं। मैं बाहर खाड़ के वीडियो बना रहा हूँ। ये देखिए, ये हमारा चारा लगा हुआ है, ये गंदम इसके अंदर इनको छोड़ दिया है, भूखी थी और ये खा रही हैं। बाकी इनको चला फिरा के थोड़ा सा कोशिश करता हूँ, दिखाता हूँ और इनके रेट आपको देता हूँ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर मेरा हक बनता है। मैं सिर्फ आपकी खातिर इस तरह की ज़बरदस्त मज़ेदार वीडियो बनाता हूं कि मेरे दोस्त जितने भी हैं, सब्सक्राइबर जो भी हैं, व्यूवर जो भी हैं, तो सारी वीडियो मज़ेदार देखें मेरी। और इंशाल्लाह उम्मीद करता हूं जिसने पहले वीडियो देखी मुझे ऑर्डर कर देगा। राब्ता नंबर स्क्रीन के ऊपर मौजूद आ रहे हैं मेरे दोस्त। और ये बकरियां जिसने ख़रीदनी है ना, मैं आपको एक बात बता दूं मेरे भाई, सिर्फ आप इनको 3 महीने रखें, 2 से 3 महीने रखें। 2 से 3 महीने में इस पूरी 40 बकरी की लाड़ से आप 22 लाख रुपए आसानी के साथ कमा सकते हो। क्योंकि वो मैं कैलकुलेशन आपके साथ शेयर करता हूं कि किस तरह आप 22 लाख रुपए कमाएंगे मेरे दोस्त। वो तरीक़ाकार ये है कि ये सारी बकरियां हैं प्रेग्नेंट, 2 माह में, 1 माह में और कुछ 15 दिन में बच्चा देने वाली हैं। कोई ज़्यादा से ज़्यादा 2.5 से 3 माह में बच्चा दे देंगी कुछ बकरियां। और आप ऐसी बकरियां रखते हैं तो साफ ज़ाहिर है जब आप जितने की ख़रीदेंगे तो बच्चा देगी बकरी तो उससे डबल रेट में हो जाएगी। तो डबल रेट में आप अंदाज़ा करें कि ये बकरियां जो मैं रेट दे रहा हूँ ना, तो उससे 4 गुना ज़्यादा आप नफ़ा एक सिर्फ 3 मंथ में कमा सकते हो इंशाअल्लाह ताला। और इनके जो ब्रीडर बकरे बनेंगे वो आप लाख से 1.5 लाख का आसानी के साथ सेल करोगे। जैसे हम आपको लाख रुपए का 1,20,000 का ब्रीडर देते हैं, आप भी इसी तरह मेरे भाई सेल करोगे। और मेरे दोस्त ये बकरियां बच्चे 2 देती हैं और 3 भी देती हैं। बाज़-औक़ात कोई बकरी 4 भी दे देती है, वरना 2 और 3 इनकी एवरेज है मैक्सिमम, यानी कि ये मिनिमम तो 2 देती हैं और 3-4 भी देती हैं। और ये बकरी कराची से लेकर कश्मीर तक हर इलाका में पाली जाती है, सिंध में भी पाली जाती है बहुत, और बाकी जो है ना जगहों पे मेरे भाई खैबर पख्तूनख्वा में तो ये बकरी बहुत इसकी डिमांड है। इसको कामोरी पटेरी नस्ल कहते हैं मेरे भाई। और जो दोस्त इस बकरी का शौकीन है जल्दी रब्ता करें। खुश नसीब दोस्तों के लिए सिर्फ ये वीडियो मैं दिखा रहा हूँ मेरे भाई, जितने खुश नसीब है ना। ये देखें, चरांद करती हुई बकरियां मैं आपको दिखा रहा हूं कि किस तरह ये चरांद करती हैं, किस तरह इनका माशाल्लाह वीडियो है इनकी। और सारी इनके कलर आपको नज़र आ रहे हैं मेरे भाई। अच्छी चीज़ ख़रीदोगे तो वो डेरा गादी खान आपको थोड़ी सी जहमत करके आना पड़ेगा बिस्मिल्लाह गोट फार्म पे। जो बाहर बैठे हैं मेरे दोस्त, यूरोप में बैठे हैं या पाकिस्तान से बाहर किसी भी मुल्क में बैठे हैं, तो आप हमसे रब्ता करके कार्गो मंगवा सकते हो। नंबर मेरी स्क्रीन के ऊपर मौजूद हैं, इन नंबरों पे आप हमसे रब्ता करके कार्गो मंगवा सकते हो। कार्गो भी आपको मिल जाएंगी। और अगर आप यहाँ आना चाहते हैं, मैंने लोकेशन दे दिया है, लोकेशन आपको दे दिया है। लोकेशन मेरी है डेरा गादी खान, फार्म का नाम है बिस्मिल्लाह गोट फार्म। इधर बुलाइए। और मेरे दोस्त चला फिरा के दिखाने का, देखें लड़के हमारे साथ खड़े हैं, ये चला फिरा के आपको दिखा रहे हैं। क्योंकि बकरी अगर कोई भी हो, जानवर कोई भी हो, तो चलता फिरता हुआ सही नज़र आता है मेरे दोस्त। और इन बकरियों के 2-2 फुट के जो है ना कान हैं, 2-2 फुट के, यानी 2 फुट की छोटी बात, आम बात नहीं है। और ये बकरी सऊदी अरब में जो ख़रीदते हैं, सऊदी अरब वाले अरबी लोग ख़रीदते हैं, तो उनको तो बहुत महंगी दी जाती है, 3-3 लाख की, 5-5 लाख की बकरी दी जाती है। लेकिन हम आपको रेट देते हैं ऐसा जैसे 2 किलो गोश्त के पैसे होते हैं वैसे देते हैं रेट। सस्ता आपको बहुत मुनासिब रेट दूंगा। लेकिन एक बात है, मेरे पास जितनी बकरियां हैं उनकी वीडियो मैं आपने यूट्यूब पे लगा देता रहता हूँ। मेरे विज़िट करा करें मेरे चैनल का और बकरियां भी देखा करें मेरे दोस्त। आप जब एक फार्मर से माल ख़रीदते हो ना, जिसकी उम्र एज भी हो, आपको इतना भी पता चले कि इसको पता होगा ये कब से फार्मिंग कर रहे हैं ऑलरेडी, तो आपको वो कभी डूबने नहीं देगा।
लेकिन नफ़े अल्लाह की ज़ात देती है। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं, जब आप हमसे ख़रीदारी करते हैं तो हम आपका फार्म जो होता है हम अपना समझ के उसके ऊपर माल छोड़ते हैं और अपना समझ के आपके साथ साथ देते हैं और हमेशा आपको कामयाब करने की कोशिश करते हैं और कामयाब हो जाते हो आप। मेरे दोस्त जो लोग हैं लम्हे थे, मेरे दोस्त जितना भी बकरियां आप लेना चाहें, जिस तरह की लेना चाहें, हमसे रब्ता करें। इंशाअल्लाह हम आपके साथ बहुत मुनासिब रेट करेंगे, सस्ता रेट। पूरे पाकिस्तान में हम मशहूर हैं कि हमारे रेट जितने होते हैं सस्ते, इतना पूरे पाकिस्तान में आपको कोई बंदा सस्ते रेट नहीं दे सकता। ठीक है, तो आज की वीडियो आपके लिए ख़ास स्पेशल थी, जो मेरे दोस्त उन्हें देखी, और मैं इनका रेट भी आपके साथ शेयर कर देता हूँ मेरे दोस्त। और बाकी आपने मुझे फ़ौरन कॉल करनी है। मेरा फेसबुक पेज है जिसका नाम है बिस्मिल्लाह गोट फार्म। आप मेरे पेज को भी फॉलो करें, ये वीडियो मेरे पेज पे भी होती है और बाकी भी तमाम जानवरों की वीडियो मेरे पेज पे भी होती है। दोस्तों आज की वीडियो इतनी बड़ी मज़ेदार है ना कि आप वीडियो देखेंगे, और इस वीडियो में बकरा भी फ्री है और बकरियां भी बड़ी बेहतरीन हैं और सारी बच्चा देने वाली हैं। डेट बिल्कुल करीब है, वीडियो आपने एंड तक देखनी है। बकरा एक बिल्कुल फ्री ऑफ़र है, और जिस दोस्त को जल्दी चाहिए रब्ता करें, हमारे फार्म का विज़िट भी करें। इंशाअल्लाह हम आपके साथ बहुत मुनासिब और कम रेट करेंगे। और मैं आपको रेट बता देता हूँ, सिर्फ मुनासिब रेट है इनका, जो हक है इनका सिर्फ 38,500 रुपये। 38,500 रुपये में एक बकरा फ्री होगा और बकरियां आपके सामने हैं। माशाअल्लाह वीडियो एंड तक देखें, अपना दिल खुश करें। ठीक है मेरे दोस्त, इंशाअल्लाह ज़िंदगी दोबारा मिलेंगे। अस्सलाम वालेकुम, जज़ाकल्लाह। अरे अरे रुकिए जरा, हमारी बात तो सुनिए। इतनी मेहनत से हमने वीडियो बनाया है, एक लाइक तो बनता है। इतने बड़े यूट्यूब पर आप अगली दफा कैसे ढूंढेंगे? तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को प्रेस कर दें। डरिए मत, ऐसा करना बिल्कुल फ्री है, आपका कोई पैसा नहीं लगेगा।